We'll start to the book of Acts chapter 17. प्रेरितों के काम में जाएंगे चैप्टर 17 वर्स 26 वाक्य 26 टू 31 26 से 31 पढ़िए 26 टू 31 Acts chapter 17 26 टू 31 प्रेरितों के काम चैप्टर 17 उसमें 26 से 31 And he made from one every nation of mankind to live on the face of the earth, having determined their spirit appointed times and the boundaries of their habitation, that they should seek God, if they perhaps they might grope for him and find him, though he is not far from each one of us. For in him we live and move and exist, and even as some of your own poets have said, we shall also be, for we are also his offspring. Being then the offspring of God, We ought not to think that divine nature is like gold or silver or stone or image formed by the art and thought of man. Therefore, having overlooked the times of ignorance, God is now declaring to men that all everywhere should repent, because he has fixed a day in which he will judge the world in righteousness through a man whom he has appointed, having furnished proof to all men by raising him from the dead. Padhiye Hindi mein. एक ही मूल से मनुष्य की प्रत्येक जाति को बनाया कि संपूर्ण पृथ्वी पर बस जाए और इसीलिए उसने उनका एक निश्चित समय तथा उनके निवास की सीमाएं निर्धारित की कि वो परमेश्वर को ढूंढ हो सकता है कि वो उसे टटोल कर पाए यद्यपि वो काम में से किसी से दूर नहीं क्योंकि उसी में हम जीवित रहते चलते फिरते और अस्तित्व में रहते हैं जैसे कि तुम्हारे अपने कुछ कवियों ने भी कहा है हम भी तो उसी के संतान हैं इसी प्रकार परमेश्वर की संतान होकर हमें ये कदापि नहीं समझना चाहिए कि परमेश्वर सोने चांदी अथवा पत्थर की किसी कारागिरी के समान है तो मनुष्य की कला और कल्पना से गाढ़ा गया हो इसीलिए आज्ञाता के समयों की उपेक्षा करके परमेश्वर अब हर जगह के सब मनुष्यों को आज्ञा देता है कि पश्चाताप करें क्योंकि उसने एक दिन निश्चित किया है जिसमें एक मनुष्य के द्वारा जिसका उसने नियुक्त किया है वो धार्मिकता से संसार का न्याय करेगा और उसके मृतकों में से उसे जिला कर इस बात को इस मनुष्य पर प्रमाणित कर दिया है The Apostle Paul had gone to Athens in Greece. The Apostle Paul is Athens में गया था जो ग्रीस देश में था. And Greece was a country just like our own Indian country. और जो ग्रीस देश था हमारे भारत देश से काफी मिलता जुलता था. They were very, very cultured people. बहुत ही संस्कारी लोग थे वो लोग. They were very intelligent people. बहुत ही समझदार लोग भी थे. And there were a lot of idols there. और वहाँ पे बहुत सारी मूर्तियाँ भी थे. And when the Apostle Paul there, when he was a Jewish person, there were no idols, not very few idols in Israel. और Apostle Paul यहूदी था और उसके देश में तो मूर्ति कभी रहते नहीं थे. When he went to the Athens, he found idols in every nook and corner. लेकिन जब वो एथेंस में गया, उसको हर गली में, हर नुक्कड़ में उसको मूर्ति दिखता. And he began to wonder at all these things. और वो एकदम अचंभित हो गया था उसको देख के. And then one place he saw to the unknown God. और एक जगह भी ऐसी मूर्ति भी थी जहाँ पे लिखा था कि वो परमेश्वर को जिसको हमने जाना नहीं है. And then he felt God filled him with the Holy Spirit. और पवित्र आत्मा ने उसको भरा. And he began to tell the people of Athens. और वहाँ के लोगों को प्रचार करने लगा. They were all idol worshippers. वहाँ पे वो सब लोग मूर्ति पूजा करने वाले थे. And he wanted them to come to know the real truth. और वो चाहता था कि वो लोग को भी सच्चाई मालूम पड़े. The truth about the living God. परमेश्वर के बारे में सच्चाई. He said, "You are praying to an unknown God, which I am telling you, what is that now I am making known to you." तो वो उनको बोल रहा था कि तुम जो ये अनजान परमेश्वर को की ओर प्रार्थना कर रहे हो, मैं अभी तुमको बताऊंगा कि वो परमेश्वर कौन है. And then he said that God he made from one all of us from all the whole world from one person. और यहाँ पे लिखा है कि पूरे दुनिया को प्रभु ने एक व्यक्ति के द्वारा बनाया. See, we are all descendants of Adam. हम सभी लोग यहाँ पे आदम के बच्चे हैं. That's why we all related to each other. इसलिए हम लोग एक दूसरे के रिश्तेदार. We are belong to one family. All the people of this earth. पूरे दुनिया के लोग एक ही परिवार के. After everybody died. During the flood. जब ये बाढ़ आया था नोह के समय में और सभी मर गए थे.
There was only one person called Noah left. सिर्फ एक ही व्यक्ति बच गया था, वो था नोआ. So Noah is one of our ancestors. तो नोआ हमारा एक पूर्वज है. He had three sons. उसके तीन बेटे थे. Shem, Ham and Japheth. Shem, Ham और Japheth. And they went these, so we are descendants of mostly I think Japheth. तो मुझे ऐसा लगता है कि जो भारत देश के लोग हैं, जो एशिया के जो निवासी हैं, वो लोग शायद से जाफेथ के बच्चे हैं. So he said, see, God has placed all these people. We are all belonging to one ancestor. And then he says that we have kept. God has kept us in different boundaries and different times. तो यहाँ पे अपोस्टल पॉल बोलता है कि प्रभु ने एक व्यक्ति के द्वारा इतने सारे लोगों को बनाया और हर एक व्यक्ति को, हर एक इंसान को उसके अलग-अलग जगह पे उसके समय के हिसाब से रखा है. He has kept people in different countries. उसने अलग-अलग लोगों को अलग-अलग देशों में रखा. And different states of our own country now in India. और एक देश में भी अलग-अलग भागों में रखा. So we are sitting from here from so many different types of states. अभी यहाँ पे कितने सारे लोग हैं जो अनेक देश के भाग से आए हैं. South, North, East, West, all different and all mixed up also. South, उत्तर, पश्चिम सब जगह से आए. And different communities. और अलग अलग कम्युनिटी से भी आए. And we have got different age backgrounds. और age. और अलग अलग उम्र के भी लोग. So God has given us a certain boundary place to live. तो प्रभु ने हर एक व्यक्ति को एक सीमा दिया है जिसके अंदर वो रहता है. And God has given a certain time for every human being to live. और हर एक व्यक्ति को एक सही समय पे सही जगह पे उसने रखा. So if you are born in 1964. तो सोचा अगर मैं 1964 में पैदा हुआ हूँ. And then you have to die. God has appointed in 2000 and something. और अगर प्रभु ने कोई समय रखा है जिस दिन मुझे मरना है. And some people have been born in 1945. तो कुछ लोग तो उससे पहले अगर उन्होंने पहले जन्म लिया है. And God has said now this from 1945 to 2000 you are supposed to live. तो प्रभु बोले अगर तुम 1945 से 2000 के कोई ये साल तक तुम जियोगे. Mostly people live for about 70 to 80 years. ज़्यादातर लोग 70 या 80 साल ही जीते हैं. Rare people like Sister Brewer live up to 95. बहुत ही कम व्यक्ति होते हैं जैसे सिस्टर ब्रुअर थी जो 90 साल से भी ऊपर जीते. But most people, the Bible says in Psalm 90, live for 70. If you are good and if you are really strong, up to 80. लेकिन खास कर ज़्यादातर लोग अगर हम लोग अच्छा हम लोग तंदुरुस्त रहेंगे तो 70 या 80 साल तक जीते. So in this lifespan, God has given us kept in different places. God said we have to seek after God. तो ये जो जीवन का जो सीमा प्रभु ने हमें दिया है उसमें प्रभु बोलते हैं कि उस जीवन में हमें प्रभु का खोज करना है. Verse 27, it says that they should seek God. बाकी 27 में लिखा है कि उन सभी लोगों को प्रभु का खोज करना है. And they should grope for Him. और प्रभु की ओर बढ़ना है. And find Him. और उसको पाना है. So he is not far from each one of us. क्योंकि वो किसी से भी दूर नहीं. What is the purpose of every human being coming to this world? हर एक व्यक्ति का उद्देश्य क्या है उसके जीवन का जब वो इस दुनिया में आता है? When God created Adam and Eve. जब प्रभु ने आदम और ईव को बनाया. He wanted to have fellowship with them. वो चाहता था कि उनके साथ वो संगति करे. He wanted to be friends with them. वो उनके साथ दोस्त बनना चाहता था. See, we are made in the image of God. क्योंकि हम लोग भी प्रभु के चित्र के हिसाब से बने हैं. When we go to heaven. जब लोग स्वर्ग में जाएंगे. We'll see Jesus just like us. हम लोग प्रभु यीशु को देखेंगे और हमारे जैसे ही रहेगा वो. God does not look that. God doesn't look like an animal. प्रभु परमेश्वर कोई जानवर जैसे नहीं दिखता. Or like a bird. या कोई पक्षी जैसे नहीं दिखता. Or like a राक्षस or something. या कोई राक्षस जैसे नहीं दिखता. God looks like just like us. प्रभु बस हमारे जैसे दिखता. Jesus look like us. प्रभु यीशु हमारे जैसे दिखते थे. And then we are made His image and we are made like His nature. और उसके चित्र से और उसके स्वभाव के हिसाब से हम भी बनाए गए. That's why God loves us very much. इसलिए परमेश्वर हमसे बहुत प्रेम करता. God does not have fellowship with animals and birds. परमेश्वर जानवरों के साथ संगति नहीं करना चाहता. God wants to have fellowship with you and me, because human beings, because we are made in God's image. परमेश्वर हमारे साथ मनुष्यों के साथ संगति करना चाहता है क्योंकि हम लोग उसके चरित्र के हिसाब से बने. But after Adam and Eve fell, they went out of the garden of Eden. लेकिन एक बार आदम और हवा पाप में पड़ गए उसके बाद वो लोग बगीचे से बाहर चले गए. They lost fellowship with God. और वो लोग प्रभु के साथ जो संगति था वो खो बैठे. And they stopped seeking God. और उसके बाद उन्होंने प्रभु का खोज करना भी छोड़ दिया. Here and there people were there in the Bible who sought after God. लेकिन कुछ लोग थे इधर उधर बाइबल में जो प्रभु की खोज करते थे. Who feared God, who looked up to heaven and said, Lord, you made me. I've lived for a short time on this earth. Lord, I want to seek after you. उनके मन में प्रभु का भय था और वो बोलते थे कि परमेश्वर तूने मुझे बनाया है ये जो छोटा जीवन है इसे मैं तेरी खोज करूंगा. We see the heroes of faith. हम लोग विश्वास के नायकों को देखते हैं. We see we have seen about Abel. हमने एबल के बारे में सुना है. And last week saw about Enoch. पिछले हफ्ते इनोक के बारे में सुना. There are people, rare people in different generations. There one or two days they said, Lord, I want to seek you. बहुत ही से कम व्यक्ति थे जो उनके समय में प्रभु की खोज करते थे. There's a God in heaven and earth who wants to come and talk to me. वो लोग बोलते थे कि एक परमेश्वर है जो स्वर्ग में रहता है लेकिन वो आके मुझसे अपने काम में, eating and drinking, खाने पीने में, and sleeping, सोने में.
And then they said, there's no time. और फिर लोग बोलते हैं कि समय नहीं है हमारे पास. Some people make time for the Lord. लेकिन कुछ लोग हैं जो प्रभु के लिए समय बनाते हैं. They are the ones who find God. और वो व्यक्ति होते हैं जो प्रभु को पाते हैं. And God has a plan for their lives, and they fulfill their plan for their lives. प्रभु के पास एक योजना है हमारे जीवन के लिए और वो योजना को पूरा करना चाहता है. Coming into fellowship with God is the most important thing for each one of us. प्रभु के साथ संगति करना सबसे जरूरी बात है हर एक व्यक्ति के लिए यहाँ. So it doesn't matter what your job is, what your income is, what your community is. Each one of us sitting here can seek after God. तो कुछ फर्क नहीं पड़ता क्या तुम्हारा काम है, कितना तुम्हारे पास पैसा है, हर एक व्यक्ति यहाँ पर प्रभु की खोज कर सकता है. And he's not far from us. और हमसे वो दूर नहीं है प्रभु. You don't have to go to Israel or to Bangalore or to America to seek after God. हमें इसराइल या बैंगलोर या और कोई देश में जाना नहीं पड़ेगा प्रभु की खोज करने के लिए. You can sit in your own home and talk to God. घर में बैठ के हम लोग प्रभु से बात कर सकते हैं. You can no need to come to church to seek after God. कलेशे में भी आने की जरूरत नहीं प्रभु की खोज करने के लिए. God is present with you in your workplace, anywhere, even in a jail. God is there. प्रभु की उपस्थिति हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी, भले तुम घर में रहो या जेल में रहो. God can be very close to you. परमेश्वर तुम्हारे एकदम निकट रह सकता है. I've experienced God very close to me because I've sought after God. मैंने प्रभु की उपस्थिति महसूस की है बहुत निकट में क्योंकि मैंने हमेशा उसकी खोज की है. We can seek after him in the belly, sitting in the train or the bus. जब लोग ट्रेन या बस में रहेंगे उस समय भी हम लोग उसकी खोज कर सकते हैं. And all those who cry to God, God will speak to. और हर एक व्यक्ति जो प्रभु के लिए पुकारता है प्रभु उसको खुद को दिखाएगा. There's a person called Sadhu Sundar Singh. एक व्यक्ति था साधु सुंदर सिंह करके. He was a Sikh man. वो एक सिख बैकग्राउंड से था. And he said, is there a living God? और वो बोलता था कि क्या कोई जीवित परमेश्वर है? Is there all these idols which I'm serving? Don't even speak to me at all. इतने सारे मूर्तियाँ हैं जिनकी मैं पूजा कर रहा हूँ लेकिन कोई भी मुझसे बातें नहीं करते. There's somebody who read the Bible, the first person who was serving idols. He read the Bible and the first started speaking Genesis. ये जो व्यक्ति थे एक समय में मूर्ति पूजा करते थे. जब उन्होंने बाइबल पढ़ना चालू किया सबसे पहले पुस्तक से शुरू किया उत्पत्ति से. And he said, what a wonderful book it is. Here it's saying God said, God said, God said. और उसने बोला कि कितना अच्छा पुस्तक है, सब जगह में लिखा है कि प्रभु बोलता है, प्रभु बोलता है, प्रभु बोलता है. God said there will let there be light. प्रभु ने बोला कि यहाँ पे ज्योति रहना चाहिए. God said let there be animals. प्रभु ने बोला जानवर रहना चाहिए. God said there will be stars. प्रभु ने बोला कि सितारे होने चाहिए. He was reading the Bible for the first time. वो पहली बार बाइबल पढ़ रहा था. And he was saying, my gods don't say anything. और वो तो बोल रहा था कि मेरे भगवान तो कुछ भी नहीं बोलते. Here God in the first book of the Bible, they say, God is saying. और यहाँ पे पहले पुस्तक में प्रभु इतनी सारी चीजें बोल रहे हैं. And he said, oh, we don't sometimes read that, we hardly think about this God said business. और कई बार जब हम लोग ये चीज पढ़ते हैं हम लोग नहीं सोचते कि अरे हाँ यहाँ पे प्रभु ने कुछ बोला. God wants to say so many things to me. प्रभु कितने सारी चीज हमसे बोलना चाहता है. But we are not around attention. लेकिन हम लोग बिल्कुल ध्यान नहीं देते. But God was always eager to speak. लेकिन प्रभु हमेशा उत्तेजित रहता है हमसे बातें करने के लिए. He speaks to us in our dreams also. हमारे कितने बार हमारे साथ वो सपनों के द्वारा ही बात करता है. When we come close to God, He will always speak to you. जब प्रभु के निकट हम लोग जाएंगे तो हमेशा हमसे बातें करेगा. If nobody there is close to you, He will send somebody to speak the gospel to you. अगर कोई भी तुम्हारे निकट नहीं रहता उसके बावजूद प्रभु किसी ना किसी को तो भेजेगा तुमको प्रचार करने के लिए. And this person was Sadhu Sundar Singh. He was one of the greatest apostles that India ever had. और साधु सुंदर सिंह प्रभु यीशु के बहुत ही बड़े कार्यकर्ता बने हमारे देश में. He said, if there is no living God, I don't want to live in this world. जब वो छोटे थे उन्होंने बोला था कि अगर कोई जीवित परमेश्वर नहीं है तो मुझे भी नहीं जीना इस दुनिया. So he said, if God, you don't speak to me, I will go down to the railway lines and die there, let the train run over me, I want to die. और एक रात को उन्होंने बोला था कि परमेश्वर अगर तूने नहीं बताया कि तू कौन है तो मैं रेल के पटरी पे जाके सो जाऊंगा और वहां पे अपनी जान दे दूंगा. God in the most amazing way sent him a vision. और बहुत ही अद्भुत तरीके से प्रभु ने उसे एक दृश्य दिखाया. There were a lot of Christians around him. और बहुत ही सारे ईसाई थे उसके आजू बाजू. But the Christians never lived good lives at all. लेकिन वो जो ईसाई थे वो लोग ईसाई के थे, जी नहीं रहे. Looking at the Christians, nobody want to follow God. और उनको देख के किसी को भी मन नहीं कर रहा था कि वो लोग भी प्रभु यीशु का पीछा करें. But when Jesus spoke to him in a vision. लेकिन प्रभु यीशु ने उसको एक दृश्य के द्वारा बात किया. And after that, his whole life changed. और उसके बाद उसका पूरा जीवन बदल गया. He said, my life, I am going to live for Jesus. उसने बोला मेरा जीवन मैं प्रभु यीशु के लिए जीऊंगा. And he was one of the purest saints that ever lived in India. और सबसे पवित्र संत बना वो हमारे भारत के देश. Anybody who saw him said, this is the apostle with the bleeding feet. कोई भी अगर उसे मिलता था तो उसको बोलता था कि ये वो देवदूत है जिसके पाव से हमेशा खून निकलते हैं. He used to walk barefoot and go to all the different parts of India, especially to the Himalayas, to the Tibet, and preach the gospel. क्योंकि वो हिमालय और अलग अलग जगहों पे जाते थे बिना चप्पल पहने. And one day he went to the, he died at the age in the early 30s and then one day he died, nobody knows where he went and God took him. और बहुत ही छोटी सी उम्र में वो मर गया और किसी को पता नहीं कि वो कैसे मरे, कहां पर मरे. I wonder if like Enoch, God also took him alive to heaven. मुझे ऐसा लगता है कि कभी-कभी इनोक के जैसे शायद से प्रभु ने ना ऐसे ही ले लिया रहेगा स्वर्ग में. Nobody, he went to Tibet and after nobody heard about him. Tibet के देश की ओर जा रहे थे वो और किसी ने उसके बाद उन्हें उनसे सुना नहीं, उनको देखा नहीं. Maybe when he go to heaven, we'll find out that he got to come alive to heaven. Because he was so close to God. शायद से एक दिन स्वर्ग जाने के बाद हमें पता चलेगा कि हो सकता है प्रभु ने ऐसे ही ले लिया है क्योंकि वो प्रभु के इतने निकट थे. So there is no excuse for any of our Lord to say that we are not spiritually minded, we are not close to God. हमारे पास किसी के पास भी बहाना नहीं है कि हम लोग धार्मिक क्यों नहीं बन सकते. We may live among all unbelievers. हम लोग भले पूरे अविश्वासियों के बीच रहे हमारे घर पर. You can be extremely close to the Lord. लेकिन इसके बावजूद प्रभु के एकदम निकट हम लोग हो सकते हैं.
That all depends upon you and your relationship with the Lord. बस तुम्हारे ऊपर और तुम्हारे जो रिश्ता है प्रभु के साथ उसके ऊपर निर्भर है. It says, are you seeking of God? Are you groping for Him? क्या तुम प्रभु के पीछा कर रहे हो? क्या उसकी खोज तुम कर रहे हो? What does it mean groping? तो ये groping एक शब्द है. उसका मतलब क्या है? Grope, you know how the blind man or a person you go to extremely pitch dark room, you have to go from one door to another. You have to sort of touch here, touch there. Say, huh? Katolna, हाँ katolna. Just see, this is there. Where? Ah, there is it. तो कठोर नहीं होता है जैसे अगर कोई अंधा व्यक्ति होता है या अगर हम लोग कोई ऐसे कमरे में जाए जहाँ पे बिल्कुल रोशनी नहीं है तो कैसे हम लोग हमारे हाथों से कोई चीज पकड़ने की कोशिश करते हैं. So God wants each one of us to grope for it. तो प्रभु चाहता है कि उस तरीके से हम लोग उसके पीछे है. Where can I find you, Lord Jesus? कहाँ पे मैं तुझे पा सकता हूँ प्रभु यीशु? Like Mary Magdalene. जैसे मेरी मैगडलीन थी. She came to the tomb of Jesus when Jesus was risen. प्रभु यीशु की गुफा में उस समय आई थी लेकिन प्रभु यीशु उस समय जीवित हो गए थे वापस. And she was crying there. और वहाँ पे वो रो रही थी. Where can I find Jesus? बोल रही थी कि कहाँ पे मैं प्रभु यीशु को पा सकती हूँ. And Jesus came there and she thought he was a gardener. और प्रभु यीशु उस समय वहाँ पे आए थे और उसने सोचा कि ये तो माली है. And he said, please tell me, you know where he is, I want to see him. और मेरी उसे पूछ रही थी क्या तुम जानते हो कि उनका शव कहाँ पे रखा है, मैं उनको जाके मिलना चाहती हूँ. All the other disciples, John, Peter, James, and all were in their homes. They were sleeping there. लेकिन जो उनके दूसरे जो चेले थे, योहन्ना, पत्रस, वो लोग अपने घर पे सो रहे थे. Well, in the morning, they were just sitting very sad. या शायद चलो निराश होकर बैठे थे. This man, this woman was really seeking after God. लेकिन ये जो औरत थी, वो तो प्रभु की खोज कर रही थी. The first person to see Jesus after he rose again was Mary Magdalene. प्रभु फिर से जी उठने के बाद सबसे पहले व्यक्ति ने जो उन्होंने जिन्होंने उसको देखा था वो थी मेरी. She was the one person who had 7 devils in her. वो एक समय में ऐसी स्त्री थी जिसके अंदर से 7 दुष्ट आत्माओं को प्रभु यीशु ने निकाला था. Such a devilish woman was the first person to seek after Jesus. दुष्ट स्त्री थी वो लेकिन इसके बावजूद वो सबसे पहले व्यक्ति मिली जिसने जीवित परमेश्वर को वापस देखा. God is no respecter of people. प्रभु यीशु के पास कोई भेदभाव नहीं है. If you seek after God, God will surely see that you find. अगर तुम प्रभु की खोज करोगे तो वो निश्चित तुम्हें खुद को दिखाएगा. What with your problems, you come to God, and God will definitely meet with you. कोई भी समस्या तुम लेके प्रभु के पास आओ, प्रभु तुम्हारी मदद करेगा. God talks of people who are Gentiles, who are not Jews. Jesus said, they had such a lot of faith because they sought after God. प्रभु यीशु के समय पे जो यहूदी नहीं थे, उनकी और भी प्रभु यीशु बोलते थे कि इनके पास कितना अच्छा विश्वास है क्योंकि वो मेरी खोज करते हैं. The centurion, जो वो सैनिक था. And he sought after God. He was not even didn't read the Bible. वो प्रभु वो परमेश्वर की खोज कर रहा था. इसके बावजूद कि उसने कभी बाइबल नहीं पढ़ा था. The Syrophoenician woman whose daughter was possessed by the devil. तो ये दूसरी देश की जो एक स्त्री थी जिसकी बेटी के अंदर दुष्ट आत्मा था. God went with them and God healed them. तो वो प्रभु यीशु के पास गई और प्रभु यीशु ने उसको चंगाई दे दिया. Always come to God. तो हमेशा प्रभु यीशु के पास आओ. It may take time. भले समय लगे. It's not like we in the modern time we want to say, Lord, I prayed a prayer. Please give to tell me tomorrow day I want the answer. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज मैंने प्रार्थना किया है कल के कल मुझे उत्तर चाहिए. Seeking God is a process and say, Lord, if there is a true and living God, I will want to see. परमेश्वर को खोज करना एक प्रक्रिया होती है और मैं बोलना है कि परमेश्वर तेरे में खोज करूंगा. Those that seek the Lord will find Him. और जो लोग प्रभु की खोज करेंगे वो लोग उसे पाएंगे. And it says that because and it says verse 30. Therefore, having overlooked the times of ignorance, God is now declaring to men that men everywhere should repent. तो इसलिए पुरानी बातों को प्रभु ने भुला दिया है और अभी वो रुका है कि हर एक व्यक्ति पछताव करे. So he says before that, he says, since we are the offspring of God. तो यहाँ पे लिखा है कि क्योंकि हम लोग प्रभु के बच्चे हैं. We ought to think that divine nature, God, is like gold, silver, or stone, or image. इसलिए हमें ऐसा नहीं सोचना कि परमेश्वर सोना या कोई चित्र या कोई पत्थर के जैसा है. Formed by the art and the thought of man. जो एक आदमी के कला के हिसाब से बनाया गया है. See, all the idols that are made everywhere. जितने भी हम लोग मूर्तियों को देखते हैं सब जगह पे. Are from the art and the thought of man. सब एक व्यक्ति के सोच विचार उसकी कल्पना और उसकी कला के हिसाब से बनते हैं. All the artists have drawn. जो भी कलाकार होते हैं वो लोग उसे बनाते हैं. Beautiful sculptings. अच्छा अच्छा मूर्तियां. They thought God must look like this. और वो लोग सोचते हैं कि हाँ परमेश्वर शायद से ऐसा दिखता रहेगा. Even among Roman Catholics. रोमन कैथलिक्स के बीच में. Anybody has seen Mary how she looked? क्या किसी ने देखा है मरियम का मूर्ति कैसा दिखता है? Beautiful photo. एकदम सुंदर चित्र. And somebody says, this is how Mary looked. और कोई बोलता है कि हाँ मरियम ऐसी दिखती रही. Very fair and beautiful. एकदम गोरी एकदम सुंदर. But you know how the real Mary must have looked? लेकिन क्या तुम जानते हो कि असली मरियम कैसी दिखती रहेगी? She was a very look like an ordinary village girl. वो एकदम सीधे साधे गांव की लड़की जैसी दिखती रही. Nobody would have thought she was such a beautiful girl. किसने सोचा ही नहीं रहेगा उस समय कि ये इतनी सुंदर लड़की है. Very ordinary girl of 17, 18 years old. एकदम सीधे साधारण सी लड़की 17-18 साल. Used to do housework. जो घर का काम करती थी. You see the real Mary, will get a shock. अगर तुम असली मेरी को देखोगे तो तुम अचंभित हो जाओगे. You see the real Jesus, Jesus does not look like that. The pictures that you see. अगर तुम प्रभु यीशु को कभी सच में अगर तुमने देखा रहेगा तो तुम्हें तभी भी अचंभित होगा क्योंकि वो जो चित्रों में है वैसा नहीं दिखता. He was just an ordinary person. एकदम सीधा साधा व्यक्ति.
थे वो वन डे व्हेन वी वर इन ब्रदर जैक व्हेन द कॉन्फ्रेंस जब हम लोग पर कॉन्फ्रेंस में थे ब्रदर जैक के ही सेड हाउ यू नो जीसस लुक्स अस लाइक अस इंडियंस तो वो बोल रहे थे कि जो प्रभु यीशु थे हमारे भारत वासियों की जैसे दिखते रहेंगे वो थोड़ा फेयर हैंडसम पर्सन वो एकदम गोरे या एकदम सुंदर व्यक्ति नहीं थे ही वाज एन ऑर्डिनरी कारपेंटर वो एक सीधे साधे से सुतार थे And he looked like one of us. और हो सकता है कि हमारे जैसे ही दिखते हो। So he told one of the brothers who was there 30, who was 30 years old. तो वहाँ पे एक भाई बैठे थे जो 30 साल तकरीबन 30 साल के थे। Please stand up. उन्होंने बोला कि खड़े हो जाओ। And told everybody, see, this is how Jesus looked. और फिर उन्होंने बोला कि देखो, ऐसे दिखते रहेंगे प्रभु यीशु। So he looked like some of these boys sitting over here. तो वो यहाँ पे जैसे लड़के बैठे हैं वैसे दिख रहे थे। Like Vishu and one of these boys and this is how Jesus looked. और वो बोल रहे थे कि ऐसे प्रभु यीशु दिखते हैं। Very ordinary. एकदम सीधे साधे। Nothing great in their looks. कुछ बहुत ही महानता नहीं उनकी बाहरी रूप में. Jesus, the Bible says Isaiah 53. If you read, you will see how Jesus looked. Isaiah में लिखा है कि कैसे प्रभु यीशु दिखते हैं. He said he looked in such a way nobody would be attracted to him. वो ऐसे दिखते थे कि कोई भी उनकी तरफ आकर्षित नहीं होता था. Nobody would look the second time at him. कोई भी उनकी और दूसरी बार नहीं देखता था. वो रास्ते का आदमी. वो लोग सोचते थे ये तो साधारण सा आदमी. He was a very ordinary person. एकदम सीधे साधे व्यक्ति थे. And that is how. Our real Jesus looked like. और प्रभु यीशु असल में वैसे दिखते थे। But God doesn't look at the outer person. लेकिन परमेश्वर बाहरी रूप को नहीं देखते। He looks at the inward heart. अंदर के मन को देखते हैं। Inside was the life of Jesus, the life of God. और अंदर था परमेश्वर का जीवन। He was a beautiful treasure. His nature was tremendous. He was the nature of God. उनका जो स्वभाव था परमेश्वर के जैसा था, एकदम सुंदर खजाना था। And anybody who came in touch with him saw, here is the Son of God. और जो कोई भी उनको जान लेते थे, आपसी तरीके से वो जानते थे कि हाँ, ये परमेश्वर के पुत्र है। When they saw his behavior, this is the Son of God. जब लोग उनके बर्ताव देखते जितने भी सुंदर सुंदर मूर्तियां हम लोग देखते हैं ये बस लोगों को खुश करने के लिए So that's why we are the offspring of God. We must not think that God looks like beautiful, a very beautiful thing in this world. तो क्योंकि हम लोग प्रभु के बच्चे हैं, हमें ये नहीं सोचना कि परमेश्वर इस दुनिया की कोई चीज़ के लिए दिखते हैं। Now we have done this in the past. We have tried to worship images and idols. तो पहले के हमारे पुराने दिनों में हमें ये सब किया है, मूर्ति पूजा सब किया है। And verse 30 said, having overlooked the times of ignorance. और यहाँ पे लिखा है कि परमेश्वर ने वो सारे दिनों को भुला दिया है। God is declaring to men everywhere that we should repent. लेकिन अभी वो हर एक व्यक्ति को बोल रहे हैं कि हर एक व्यक्ति को पछताव करना है। See, idols will never tell you to repent. मूर्तियां कभी भी तुम्हें पछताव करने नहीं बोलेगी। You can go to so many churches, they never tell you to repent. तुम कितने सारे कलीसिया में जा सकते हो, वहाँ पे कोई भी तुम्हें पछताव करने नहीं बोलेगा। But God will tell you, your behavior is not good. Please change your ways. Behavior is not good. कोई भी तुम्हें ये नहीं बोलेगा कि तुम्हारा बर्ताव अच्छा नहीं है, तुम बदलो। Sin is there in your life. तुम्हारे जीवन में पाप है। You have to change. तुम्हें बदलना है। Bad thoughts are there in your heart. गलत सोच विचार है तुम्हारे मन में। Change it. बदलो उसे। The true and living God will always convict you about your sin. जीवित परमेश्वर हमें हमेशा तुम्हारे पाप को तुम्हें एहसास दिलाएगा। Idols will never convict you. मूर्तियां कभी नहीं एहसास दिलाएगी। All people love to go to idols. इससे सब लोगों को मूर्तियों में बसाने बहुत अच्छा लगता है। Let's go to Bandra Fair. वो लोग Bandra Fair में जाना अच्छा लगता है। All the different idols, idol worshippers. अलग-अलग मूर्ति पूजा करके जगहों में जाना अच्छा लगता है। They can eat, drink, dance and do all sorts of sin. वो आप लोग खाना पीना मौज मस्ती सब कुछ कर सकते हैं, हर पाप कर सकते हैं। Most of these festivals are associated with lots of sin. और कितने सारे ये जो त्यौहार होते हैं उसमें कितने सारे पाप होते हैं। Lot of immorality. बहुत सारे अश्लीलता होते हैं। Then because the idols will never point out your sin. क्योंकि मूर्तियां कभी भी तुम्हें पाप क्यों नहीं बताएंगी। Once you come to the living God, will tell you what is wrong with you. लेकिन एक बार तुम जीवित परमेश्वर के पास आओगे, वो तुम्हें बोलेगा तुम्हारे जीवन में क्या खराब है। God will tell you to repent. परमेश्वर तुम्हें बोलेगा पछताव करने के लिए। When I came to God, God told me you repent. जब मैं परमेश्वर के पास आया, परमेश्वर ने मुझे बोला कि तुम्हें पछताव करना है। Repentance is a change of my mind. पछताव का मतलब क्या है? मेरा जो सोचने का तरीका है, उसको बदलना है। Change your bad habits. जो मेरा गलत आदतें हैं, उसे बदलना है। Change your thoughts. सोच विचार का तरीका बदलना है। And then when they come to God, Holy Spirit will speak to us these things are wrong in their और जब तुम परमेश्वर के पास आते हो, परमेश्वर बोलेगा कि ये सब चीजें तुम्हारे जीवन में खराब है। He will save you from your sin. तुम्हारे पाप से तुम्हें बचाएगा। Because you got sort of sin, there is a lot of sadness and gloom in our lives. और क्योंकि हमारे जीवन में इतना पाप है, इसलिए हम इतने निराश और दुखी रहते हैं। And because our sin will separate us from God. क्योंकि जो पाप रहता है, हमें प्रभु से दूर कर देता है। God said, I want to come close to you. परमेश्वर बोलता है कि मुझे तुम्हारे निकट आना है। Where is the verse in Isaiah chapter? ये वचन Isaiah में है। Isaiah My heart is outstretched from the sin has separated me. Isaiah chapter. Verse 50, chapter 59. Isaiah 59. 1 and 2. इसमें बाकी एक और दो. Behold, the Lord's hand is not short that it cannot save, neither his ear is so dull that it cannot hear. But your iniquities have made a separation between you and your God, and your sins have hidden his face from you so that he does not hear. But he... Therefore,
यहोवा का हाथ ऐसा छोटा नहीं कि उद्धार ना कर सके, ना ही उसका कान ऐसा बहरा है कि सुन ना सके। परंतु तुम्हारे अधर्म के कर्मों ही से तुम्हें तुम्हारे परमेश्वर ने अलग कर दिया है, और तुम्हारे पापों के कारण उसका मुख तुमसे छिप गया है, इससे वो नहीं सुनता। बस तीन भी पढ़िए। क्योंकि तुम्हारे हाथ खून से और तुम्हारी उंगलियां अधर्म से अशुद्ध हो गई है, तुम्हारे होठों ने झूठ बोला और तुम्हारी जीभ बुरी बातें कहती है। Yes. See, God says, see, I want to have fellowship with you, but sin is there already separating you and me. परमेश्वर बोल रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे साथ संगति करूँ, लेकिन हमेशा तुम्हारे बीच तुम्हारा पाप आते रहता है। And he says, you clear up the sin. तो वो बोलते हैं कि तुम्हारे पाप से तुम छुटकारा पाओ। You confess your sin to God. तुम्हारे पाप को तुम कबूलो परमेश्वर को। And then repent. और फिर से पश्चाताप करो और फेंक दो दूर। And then you can come to me. ताकि फिर तुम प्रभु के पास जा सको। And I will have fellowship with you. और फिर प्रभु तुम्हारे साथ संगति करेगा। But most people love their own sin. लेकिन ज्यादातर लोग अपने पाप से प्रेम करते हैं। That's why they don't go to heaven. और इसलिए वे लोग स्वर्ग में नहीं जाते। They don't want to acknowledge their wrong. वो लोग को कबूलना नहीं है कि उन्होंने गलती की है। That's why they can't come close to God. और इसलिए प्रभु के निकट नहीं जा पाते। See, God loves us sinners. प्रभु हर पापी से प्रेम करता है। But he hates the sin. लेकिन वो पाप से नफरत करता है। In heaven there is no sin in heaven. स्वर्ग में कोई भी पाप नहीं है। That's why we have to go to God for cleansing by the precious blood of Jesus Christ. और इसलिए हमेशा परमेश्वर के पास जाना और बोलना कि प्रभु यीशु के लहू से हमें साफ कर। We can be cleansed by sin. उसके लहू से हम लोग पूरी तरीके से साफ हो सकते हैं। That's why we can be perfect every day because of the blood, precious blood of Jesus Christ. और हर रोज हम लोग सिद्ध हो सकते हैं प्रभु यीशु के लहू के द्वारा। Even as believers, when we do sin, any sin in word, thought, or deed, we have to all come to Jesus for the cleansing power of the precious blood. विश्वासी होने के बावजूद अगर हमने पाप किया, सोच विचार या कुछ बोलने के मामले में, तो हमें तुरंत जाकर प्रभु से माफी मांगनी है और उसके लहू के द्वारा साफ होना है। Then only we can have fellowship with him. तभी जाके हम लोग वापस परमेश्वर के साथ संगति कर सकते हैं। And that is why it's important to always seek after God. इसलिए जरूरी है कि हमेशा हम लोग प्रभु की खोज करते रहें। And we can go back to Acts chapter 17. प्रेरित काम 17 में वापस जाएंगे। प्रेरित काम 17। He says now, earlier times we used to just live and do what we liked, but now we should repent. तो यहाँ पे लिखा कि पिछले दिनों में हम लोग बस वही करते थे जो हमें करना है, लेकिन अभी हमें पछताव करना है। We should repent so that we can have fellowship. हम लोग को पछताव करना है ताकि हम लोग संगति कर सके। Also one day because God says, because he has fixed a day in which he will judge the world. क्योंकि एक ऐसा दिन है जिस दिन प्रभु न्याय करने वाले हैं पूरे दुनिया के ऊपर। All of us have to stand before the judgment seat of God. हर एक व्यक्ति को यहाँ पर एक दिन प्रभु के सामने खड़ा रहना है। We have to give an account of everything that we did. और हर एक चीज जो हमने किया है उसका हिसाब हमें देना है। What we thought? क्या हमने सोचा? How we behaved? कैसे हमने बर्ताव किया? And Jesus Christ will be there to judge us. और प्रभु यीशु वहाँ पे रहेगा हमारे ऊपर न्याय करने के लिए। Because he has given us the example, he has taught us the way. और क्योंकि उसने हमारे लिए उदाहरण दिया है, हमें मार्ग दिखाया है। And then we have to, and he will say, if you don't listen to him, we stand condemned. और अगर हम उसकी बात नहीं सुनेंगे, तो उस दिन हम लोग दंड के योग्य हो रहेंगे। And then that is important for us always to see, Lord, one day you're going to judge me. और इसलिए हमेशा मैं याद रखना कि प्रभु यीशु एक दिन तू मेरे पर न्याय करने वाला है। We don't have to give an account to any of our elders. मुझे कोई भी elder की और हिसाब नहीं देना है। To any, to our father, mother, brother, sister, anybody. मेरे माता पिता भाई बहन की और भी हिसाब नहीं देना है। One day we have to stand face to face with whom? एक दिन मुझे बस प्रभु के सामने खड़ा रहना है। Jesus Christ. प्रभु यीशु के सामने। Husband, wife, children, everybody, one by one. पति पत्नी बच्चे हर एक को एक एक करके प्रभु यीशु के सामने हिसाब देना है। We'll not come as families together. हम लोग परिवार के तौर पे एक साथ नहीं जाएंगे। Bombay Christian Fellowship will come together. या पूरे कलेशिया के जैसे एक साथ नहीं जाएंगे। No, you'll be given a roll number. नहीं, हर एक व्यक्ति को एक नंबर दिया गया रहेगा। Sometimes we go to SSC. No, you know what our roll number is. कई बार लोग परीक्षा देने जाते हैं तो हम लोग एक नंबर दिया गया रहता है। 157366. तो ऐसा बड़ा सा नंबर दिया रहता है। And the person next to me, we don't know also. और कई बार ऐसा होता है कि जो दूसरा जो मेरे बाद अगला नंबर होता है उसको मैं जानता भी नहीं हूँ। None of people whom we know are very very far away. तो ऐसा हो रहेगा कि जो लोग हम लोग जानते हैं हमसे बहुत दूर रहेंगे उस दिन। One by one we have to give an account. और एक-एक करके हम लोग को हिसाब देना है। Husband has to give account separately, wife has to give account separately. पति को अलग से हिसाब देना है, पत्नी को अलग से हिसाब देना है। Children have to give separately. बच्चों को अलग से हिसाब देना है। Children can't catch their father's hand here, मेरे मम्मी के हाथ पकड़ के मैं I will go together. बच्चे उस समय माता-पिता का हाथ पकड़ के ये नहीं सोच सकते कि उनके साथ मैं भी चला जाऊंगा। You have to give an account for your life. नहीं, अपने जीवन के लिए तुम्हें खुद ही हिसाब देना। All the small babies don't have to give an account. जो एकदम छोटे बच्चे रहते हैं उनको हिसाब नहीं देना। Like Ethan and all that small. They will go straight to heaven. वो लोग तो सीधा जाएंगे स्वर्ग में। Because they don't do any evil thing. क्योंकि वो लोग कोई जानबूझ के गलत चीज नहीं करते। They're innocent. वो लोग निर्दोष। But all those who have a will and they know they can do right and wrong,
लेकिन हर एक व्यक्ति जो चुन सकता है सही और गलत के बीच में उसको हिसाब देना पड़ेगा। हमेशा प्रभु का भय हमारे जीवन में होना चाहिए। I will keep everything set right in my own life. और मैं बोला कि प्रभु एक दिन तू मेरे पे न्याय करने वाला है, इसलिए हर एक चीज मेरे जीवन में मैं सही करूंगा। This is not my idea, this is what the Bible says. The Apostle Paul. मेरा विचार नहीं है, बाइबल में लिखा है। The Apostle Paul preached. Apostle Paul ने इसके बारे में प्रचार किया। But this is the absolute certainty. और ये सच्ची बात है। So even as believers, how we live, how to behave is very, very important. तो विश्वास होने के बावजूद हमें ध्यान रखना है किस तरह से लोग बर्ताव करते हैं, कैसे हम जीते हैं। And we have to ask God, oh Lord, help me live in such a life that is well pleasing in your sight. हमें बोला कि परमेश्वर मदद कर मेरे में ऐसे जीवन जीऊं जाता जिससे तुझे प्रशंसा मिले। And it's possible to live like that. और संभव है ऐसा जीवन जीना। Enoch walked with God, we heard. Enoch प्रभु के साथ चला, हमने सुना था। You and I can also walk with God. उसी तरीके से हम भी चल सकते हैं। You can have fellowship with Jesus. प्रभु के साथ हम लोग संगति कर सकते हैं। There is no excuse for me and you not to have fellowship. कोई बहाना नहीं है तेरे या मेरे पास कि हम लोग प्रभु के साथ नहीं चले। Jesus can be a very good friend. प्रभु यीशु हमारा सबसे खास दोस्त बन सकते हैं। He can be a very good friend to all of us. हर एक व्यक्ति का सबसे खास दोस्त बन सकते हैं। We sing then what a friend we have in Jesus. हम लोग गीत गाते हैं कि प्रभु यीशु कितना अच्छा दोस्त है हमारा। Oh, he's my best friend. हमारा सबसे अच्छा दोस्त है। I can tell him whatever is there in my heart. जो कुछ मेरे मन में है मैं सीधा सीधा बोल सकता हूँ। All my weaknesses, my frustrations, my blunders, everything the Lord knows. सारी मेरी गलतियाँ, सारी मेरी निर्बलता प्रभु सब चीज से वाकिफ है। And he's a friend who always helps. और वो ऐसा दोस्त है जो हमेशा मेरी मदद करता है। What a wonderful savior we have. कितना अच्छा उद्धारक है हमारा। He's coming willing from heaven to help, give, send us all the help. वो आया है स्वर्ग से हर एक मदद हमारे और भेजने के लिए। He gives all the angels to help us. सारे फरिश्तों को भी देने के लिए तैयार है हमारी मदद के लिए। To protect us. ताकि हमारी रक्षा कर सके। He protects our families by the angels. हमारे परिवारों की भी रक्षा करता है वो फरिश्तों के द्वारा। So many accidents. कितनी सारी घटनाओं से। How wonderfully secure we have when we come close to the Lord. कितना अच्छा सुरक्षित हम लोग रह सकते हैं जब लोग प्रभु यीशु के पास आते हैं। It's only the devil who says, oh, if you go to God, close to God, you will lose all the fun in this world. सिर्फ शैतान एक ही व्यक्ति है जो बोलता रहता है कि अगर तुम परमेश्वर के निकट जाओगे तो इस दुनिया के मजे तुम नहीं ले पाओगे। Following Jesus is the best person, best thing that we never do in our own life. लेकिन परमेश्वर प्रभु यीशु का पीछा करना इस दुनिया में सबसे महान चीज है। Oh, it is such a joy to follow Jesus. कितनी आनंद की चीज है प्रभु यीशु का पीछा करना। And to have fellowship with him. और उसके संगति करना। Hallelujah. Hallelujah.